वेलकम टू माय चैनल। आज मु पहुँच जाइए बारिपदार शिमिलीपाल गेट पाखरे आउ आज आम जी आज सीताकुंड को बुलायापी आईटा से रोड जो थी कि अल्प बाट अच्छे सीताकुंड पहुँचापी मो पटे आग सामने देखिए यहाँ गेटा शिमिलीपाल गेटा शिमिलीपाल आउ सीताकुंड एकाठी लगी कथा तो चलते जा देखिए आस फाइनाली मु पहुँची गली आसिकी मोर सीताकुंड प्लेस जगार आठी गाड़ी पार्किंग कलापर ये चल चलिकी जावाई पड़ो। मो पछपटे देखिपे बहुत सारा गाड़ी पार्किंग होती बहुत सारा लोक भोजी करने भी आसुँच तो चलूँ जा देखिया सीताकुंड केमती वाटरफॉल।
फाइनाली सीताकुंड पहुँचिकी से जो जलप्रपातटा कौटू आसुची सेटा देखापी मैं ऊपर को चढ़ुची ए अधाट आसी थकी गले ऊपर को गला जना पड़ो जे पानीटा एक्चुअली कौटू आसुची केमती कौन आसुची तो चलन जा बहुत बढ़िया जगह आउ ये तलकू ही मुझे मैंने जी कारण तलकू गले ही तार मेन नजाराटा देखापी मिल आते इजी भी नुहे जावाटा कैमेरा टिके समय ऑफ करने पड़ो बहुत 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 बढ़िया जगह आले आम देखी गोटे वाटरफॉल थिला पुणी एठी आ गोटे वाटरफॉल अच्छी ऊपर को लगे माने छोट पिला बुढ़ा बयस लोक टे ऊपर को आसीपर किंतु जी आसीपर ऊपर को चढ़ी ये नज़ारा देखा मिल फास्ट पानी से ऊपर आसुचे ठीक अच्छे से ऊपर आसिकी स्टोर हो स्टोर है पुणी यही रास्ता देखिए पुणी आउ गोटे वाटरफॉल अच्छे तो ये दुईटा वाटरफॉल अच्छी पुणी से ऊपर जो पानी आसी भी कुंड गोटे थपारे तो से ऊपर को भी जी मुझे पर फास्ट ये किसी वीडियो आ फुटेज नहीं जाए फोटो टी नहीं जाए तापर ऊपर को जी तो आपण मैंने भी एंजॉय करूँ सीताकुंड मयूरभंज गुड्डू अन्न एते माने बढ़िया प्लेस रे बसिके बादाम खाया माने कौन शिखा बड़ गला निरा बहुत बढ़िया लगे प्लेस
चलतु आहरी ऊपर को जावा आहरी ऊपर भी आहरी छोट छोट वाटरफॉल अच्छी देखिए देखे मो पटपट अच्छे से ऊपर को जावा मैंने पूरा तलू चढ़ी भाई मैंने आसिले ऊपर को तथापि ये सरुनी जी ऊपर को आसुची आहरी सेतिकी छोट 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 वाटरफॉल सब बाहर ये गला दिन 2टा मत पुणी ओह्लैला बेले पाखापाखि घंटाटे टाइम लगे ये देखुए पुणी यहाँ गोटे सामने आउ गोटे वाटरफॉल माने एमती छोट छोट कह गले बहुत गुड़े सीताकुंड रे वाटरफॉल अच्छी छोट छोट आपाखु विशेष तो कहीं आसती नहीं यही कहाँ पिलाने किए भी आसती ना आउ देखिपे ये पहाड़ ऊपर को भी ए पिलाने किसी जाइए लोकल पिलाने जाइए सब रास्ता तो नहीं से पहाड़ पर्वत चढ़ी सब जाइए मु भी एत आड़ आ चढ़ी जापर कारण मत पुणी रूम को फेरियार अच्छी कहीं ये गला 2टा मत ओह्लैला बेले घंटाटे लगे घर पहुँचला बेले मत लगे 4टा हो 5टा बेले शीत दिन तो राति ही जाऊँ तो मत जल्दी एठू बाहर को पड़ो ऑलरेडी मो जोता पूरा भिजी सारा पानी रे रास्ता ना जेहतु रास्ता बनई कि जावाई पड़ू देखिपे कौ भाया पत्थर टिके यदि गोड़ हाथ स्लीप कला ताहले अब आ हॉस्पिटल नहीं डायरेक्ट ऊपर को पूरा स्लीप कर गोड़ा चिकन पत्थर गुड़ा स्लीप कर गोड़ वाह केते बड़ पहाड़ देखी पार्थ्व एड़ा पत्थरटा केते बहुत बड़ या ऊपर को आहरी अच्छे आउ भाई मैंने मुझे जापरि फाइनाली से ऊपर आम रिटर्न करवा बाण फुटेला रास्ता ही नहीं जावाई अब से रास्ता थिला एटा देखी पारे पहाड़ एटा हला पहाड़ आउ ए पहाड़ रू केमती एठी माने पांडा बाहर के आस झरणाटा आउ से पाखक जावाई ये कहीं भी लोक आसुना तो मत भी डर लगुच जावाई तो मु भाई जीविनी एत दूर को रास्ता भी ना जावाई सो यू आम रिटर्न करवा तो फाइनाली गाइज आम मुझे आसिक पहुँची जाइए सीताकुंड पूरा टॉप रे ताठू भी आहरी ऊपर को अच्छी जावाई देखिपे ये पानी बाहर किंतु से आड़ को कहीं लोक भी जाऊना आउ रास्ता भी नहीं जावाई तो आउ फाइनाली मुझे एत जाई भी पारिनी कारण ये गला 2टा मत रिटर्न भी करार अच्छे तौक को जावाई पाखापाखि घंटे लगे टाइम तो सीताकुंड जब भी आसुँच एंजॉय करने को भूलिए कारण बहुत बढ़िया प्लेस
ये दुखर विषय नेटवर्क नहीं ना जियो ना एयरटेल किसी भी नहीं तो जदि किसी पेमेंट फोन पे ऊपर डिपेंड थे आपड़ ताहले हो पारनी तो पाखे सब कैश धरी ये बहुत बढ़िया लगुच शांति लगुच ये एरिया पानी भी बहुत ठंडा अच्छी एक तो शीत दिन तापर पहाड़ ऊपर जो आस पानी बहुत ठंडा लगुच बहुत एंजॉय कली आज आपण मैंने भी आसतु मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट बारिपदा टाउन उपर मात्र 20 किलोमीटर हम सीताकुंड शिमिलीपाल गेट पूर्वर गोटे लेफ्ट साइड अच्छी पिचु रास्ता से पिचु रास्तार 1 किलोमीटर आसला सीताकुंड वाटरफॉल पाई आप भोजी बहुत सुइटेबल जगह बहुत बढ़िया फैमिली भी आसुँच तो आप निश्चय आसतु बुलिकी जातु तो आज आप बहुत एंजॉय करते वीडियो देखिकी तो ठीक अच्छे ये वीडियो समाप्त करुँची पुणी थे देखा नेक्स्ट गोटे जगार नेक्स्ट वीक रे से पर्यंत विदाय दिंतु नमस्कार धन्यवाद जय जगन्नाथ।